हाय दोस्तों, और कैसे हैं आप लोग। आज आपको मिले अच्छा और नए वीडियो के साथ आए हुए हैं। 32 एम्पियर का स्विच हम इंस्टॉल करेंगे आज, जो एसी का रहता है कंट्रोल ऑन ऑफ के लिए। उसमें 2 वायर डीबी से आया हुआ है और 2 वायर आउट के लिए हुआ है, 2 इन 2 आउट है। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले हम रिक्वेस्ट करेंगे इलेक्ट्रिकल नौशाद भाई को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि नया से नया वीडियो आपके पास पहुँचता रहे। जी हाँ दोस्तों, आइए हम आप लोगों को दिखाते हैं। वीडियो अब थोड़ा छोटा ही होगा, ज़्यादा लंबा नहीं होगा। चलिए हम 2 आउट है 2 इन है। रेड और ब्लैक वाला ये जो वायर आप लोगों को दिख रहा है, ये डीबी से आया हुआ है। पहले हम इसको फिल करेंगे, उसके बाद ब्लू जो दिख रहा है, ब्लू में एक फेस है एक न्यूट्रल है, तो उसके बाद हम ब्लू वाला को फिल करेंगे। नीचे वाला जो स्विच को टर्मिनल दिख रहे हैं, देखिए अभी नीचे वाला जो स्विच है, स्विच दिखाओ भाई। हाँ, वो उसमें 4 टर्मिनल है ना, नीचे का 2 टर्मिनल इन है और ऊपर का जो टर्मिनल 2 है वो आउट है। जो नीचे का टर्मिनल में हम उसको डाल रहे हैं ब्लैक वाला, वो न्यूट्रल टर्मिनल है, जिसमें हम अच्छे से टाइट कर देंगे। उसमें हम इंडिकेटर का वायर नहीं डालेंगे। ऊपर का टर्मिनल जो दिख रहा है उसमें हम इंडिकेटर का वायर डालेंगे, क्योंकि नीचे डालेंगे वायर तो परमानेंटली ऑन रहेगा। जिसमें MCB ऑन करो डीबी से तो भी ऑन दिखेगा स्विच, इसलिए हम ऊपर का टर्मिनल डालेंगे, ताकि हाँ स्विच ऑन करेंगे तो ही ऑन होगा वो इंडिकेटर, नहीं तो परमानेंटली ऑन रहेगा तो मुश्किल है। यदि अभी हम अच्छे से इसको दोनों को टाइट कर दे रहे हैं, ताकि बाद में स्पार्किंग ना करें। अभी इसका बस ब्लू वायर रह गया, 2 वायर 2 ब्लू दिख रहा है। वायर की कमी को वजह से हम 2 वायर डाले हैं, लेकिन उसमें मार्किंग करके रखे हुए हैं। एक ब्लू वायर में देखिए टेप मारा हुआ ब्लैक, वो यानी न्यूट्रल है। एक ब्लू दिख रहा है आप लोगों को, वो यानी कि फेस है। चलिए हम वो डाल के आप लोगों को दिखाएंगे। चलिए अभी ये टाइट हो गया अच्छे से। देखिए हम इंडिकेटर के भी वायर साथ में डाल दिए हैं और ये भी वायर साथ में डाल दे रहे हैं। ये भी हम अच्छे से टाइट कर दे रहे हैं। इतना मत टाइट कर दो कि इंडिकेटर का वायर ही कट जाए, काम टाइट करने का। ओके, रेडी हो गया। चलिए अभी इसको ऑन करके चेक करेंगे। टैप दोनों पर मार देंगे पहचान के लिए। चलिए टैप हो गया। अभी इसको हम ऑन करके चेक करेंगे। ऑन है, ऑन है, ऑन है, ऑन है भाई। हाँ देखिए ऑन है। अभी एसी की तरफ दिखाओ भाई, एसी ऑन हुआ है कि नहीं, वो डाल करके एसी की तरफ दिखाइए कैमरा को। हाँ, अभी देखिए वहाँ पे एसी इंडिकेट कर रहा है 20